अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान रेलवे के तमाम ही फैंस को एक बार फिर खुश आमदीद। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कराची सिटी स्टेशन से चलने वाली 149 मेहराल एक्सप्रेस, जो कि 28 मिनट लेट रवाना हुई है कराची सिटी स्टेशन से, और अब कराची कैंट स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 1 से रवाना होने के बाद अब जनेसर हॉल्ट स्टेशन से क्रॉस करने के लिए आ रही है, जो कि वाया कोटरी, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद जाम और टंडोवाला यार्ड से होती हुई मीरपुर खास जाएगी। 149 अब मेहरान एक्सप्रेस। इसको 149 मेहरान एक्सप्रेस को HGMU 30 लीड कर रहा है 8210।